श्वास दमा, वायविडंग, सफेद पुनर्नवा, चित्रक की जड़ की छाल, सतगिलोय, सौंठ, काली मिर्च, छोटी पीपर, अश्वगंध नागौरी, असली विधारा, बड़ी हरड़ या काबली हरड़ की बकली छिलका, बहेड़ा की बकली, आंवला की बकली। ये कुल 12 आयुर्वेदिक औषधियाँ किसी अच्छे पंसारी से 200-200 ग्राम मात्रा में खरीद लें। सबको साफ कर अलग अलग बारीक कूट पीस कर मैदा छानने की छलनी से छान कर सबको मिलाकर एक कर डालें। तत्पश्चात बढ़िया गुड़ की एक तार की चाशनी बनाकर उसकी मदद से 6-6 ग्राम की सब एक आकार की गोलियां बनाकर छाया में सूखने के लिए रख दें। दवा तैयार हो गई। जिन लोगों के चलने फिरने पर दम फूलकर श्वास दमा पैदा हो जाता है, जिसके कारण उनके लिए मामूली सा पैदल चलना कठिन मालूम देता है, ऐसा दमा में पूर्ण लाभ होकर आराम हो जाता है। इसके अतिरिक्त कई पेट, आंत, जिगर, गला, फेफड़ा, हृदय से संबंधित रोगों तथा कमजोर नजर, हाजमा बिगड़ जाना आदि रोगों के लिए यह प्रयोग अति उत्तम सफल अनुभूत योग है। 40 वर्ष की आयु के बाद कुछ लोग अपने शरीर में एक तरह की हीनता महसूस करते हुए निरुत्साहित जीवन व्यतीत करते हैं। ऐसे लोगों के लिए यह प्रयोग जीवन में नवीन उत्साहवर्धक सिद्ध होगा। सेवन विधि: प्रातःकाल 1 गोली गाय के ताजा दूध के साथ लेना चाहिए। दमा में परहेज: सामान्यतः दही, केला, चावल, ठंडे पदार्थ और ठंडी तासीर वाली वस्तुओं का प्रयोग न करें। तेल, गुड़, खटाई, तरबूज या मतीरा न खाएं। तंबाकू, बीड़ी, सिगरेट, चिलम, हुक्का पीना बहुत हानिकारक है। शराब, मांस और रात्रि जागरण से बचें। पथ्य: हरी पत्तीदार सब्जियां जैसे मेथी, बथुआ, चंदलाई, पालक, हल्का सुपाद्य भोजन, मौसम के अनुसार ताजे मीठे फल जैसे आम, मीठा अनार, शहतूत, पपीता, संतरा, मौसमी, जंबीरी, नींबू, लाल टमाटर, लहसुन, गर्म जल, पुराना घी, बकरी का दूध, विश्राम। यह एक सफल सिद्ध अद्भुत प्रयोग है जिसको बहुत से लोग कायाकल्प के समान मानते हैं।